Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Well, this is your host Anki Kanishka Gola and in this video we are going to talk about something very exciting और कुछ ऐसे sounds को जो हमने सुने हैं और सुनकर हमने इनको इग्नोर किया है और इनको हमने कुछ और का नाम दिया है या इनको हमने फंबल का नाम दे दिया है। Now, अब ये sounds यानी कि जिसमें हम बोलते हैं ठीक है, बात करते करते एकदम से हमने स्पीच दे रहे हैं ऊ ऐसे करके, मतलब सब में हमने ना बीच में रुक रहे होते हैं। लाइक वी हैव टू डिलीवर अ स्पीच, लाइक जैसे वी हैव टू डिलीवर अ स्पीच, ये वाला वर्ड है ना, इसे हमें में जो हम साउंड कर रहे हैं ये सुनने में बहुत वाहियात लगता है। आप कितने भी अच्छे स्पीकर क्यों ना बन जाओ, पर जब आपकी लैंग्वेज के अंदर ये फिलर्स वाले पार्ट, जिसे हम इसे फिलर्स वाले पार्ट बोलते हैं, अगर ये आते हैं तो आप यू आर नॉट स्टिल ऑन अप टू द मार्क। ठीक है, तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कैसे हम इन साउंड्स पे, कैसे हम अपने आप को इन फिलर्स पे काम करना सीख सकते हैं। पहली बात, ये साउंड्स कैसे आते हैं? ये साउंड्स तब आते हैं जब हम नर्वस होते हैं। हम नर्वस होते हैं, हमारा नर्वस सिस्टम है ना, हमें ये बोल रहा होता है कि हमें जो काम दिया गया है बस उसे जल्दी से डिलीवर करना है। ये तब आते हैं। हम जिस काम को दिल से करते हैं, पेशेंसली करेंगे, आप देखना बात करते करते आपको है ना अच्छा फील होगा और आपको ना झिझक नहीं आएगी। अच्छा, अगर आप एक काम को, एक टॉपिक को 10 जगह सेम टाइम पे डिलीवर कर रहे हो, ठीक है, आप देखना कि पहले टाइम पे अलग होगा, दूसरे पे अलग होगा, चौथे पे अलग होगा, 10वें पे इट्स अ वेरी फ्लुएंट। क्यों? क्योंकि वो आपको जो वे ऑफ नोट है ना वो बहुत अच्छा आएगा। आप देखना कि आप है ना जो जब डिलीवरिंग करोगे ना उसकी डिलीवरिंग स्मूथ होती चली जाएगी। राइट, अगर जैसे हम बोलते हैं कि एक रिक्शा है या फिर एक साइकिल है, साइकिल जाम हो गई है, हमने उसमें ऑयल डाला, ऑयल डालकर अब हम उसको चला रहे हैं। वो पहले दिन थोड़ी सी अजीब चल रही है, दूसरे दिन अजीब चल रही है, तीसरे दिन थोड़ी सी ट्रैक्ट आई, चौथे दिन ट्रैक्ट आई, पांचवें दिन आप देखना वो साइकिल दौड़ेगी, अच्छी चलेगी। क्यों? क्योंकि वो 5 दिन की पहले एक्सरसाइज ले चुकी है, पांचवें दिन का काम उसका परफेक्ट जाएगा। ठीक है, तो व्हाट यू हैव टू डू ऑन दैट नोट, आपको पहले तो प्रिसाइसली ये देखना है कि ये जो साउंड्स हमारे आते हैं, जैसे हम फंबलिंग का नाम लेते हैं, जैसे हम फिलर्स का नाम लेते हैं, ये आते हैं नर्वस से। तो अगर हम नर्वस ही नहीं होंगे तो ऐसे साउंड्स रिलीज ही नहीं होंगे। राइट, हमारी स्पीच के वेरी वेरी कॉन्शियस अबाउट इट कि हम जब कभी बोल रहे होते हैं तो वी आर वेरी कॉन्शियस अबाउट इट कि जब हम कभी बोल रहे होते हैं, बोलते बोलते अगर हमारे सामने या समबडी हमारे को कोई स्ट्रेस कर देता है इस चीज को लेकर, तो हम एकदम से घबरा जाते हैं और वो साउंड आ जाते हैं व्हेन वी एंड फर्स्ट थिंग ये नर्वस। दूसरी चीज तब आती है जब हम वी आर नॉट रेडी अबाउट इट, जब हम किसी कन्वर्सेशन के लिए रेडी नहीं होते, एकदम सडन कन्वर्सेशन स्टार्ट हुई है, सडन टॉपिक स्टार्ट हो गया, हमें सडन बोलने को बोल दिया। तो देखो मोस्ट ऑफ द सिनेरियो केसेस में ऐसा होता है कि आप लोगों के पास में पहले से प्री चीजें आती है, बट इफ यू आर अ स्पीकर, इफ यू आर पब्लिक स्पीकर, इफ यू आर एंकर, इफ यू आर कम्युनिकेटर, तो आपको हर सिनेरियो के लिए रेडी होना पड़ेगा। ठीक है, अब देखो बहुत सारे ऐसे मैंने देखा है कि लोग है ना किताबी भाष्य पढ़ा रहे हैं आज के डेट में, सिर्फ ये बोल रहे होते हैं। तो मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है आजकल जो आपको है ना किताबी भाषा पढ़ा रहे हैं। किताबी भाषा इन द सेंस कि जिसके अंदर आपको ये बता रहे होते हैं कि a+2 का फॉर्मूला कर लो और आपकी फंबल ठीक हो जाएगी, या फिर आपको बोला जा रहा होता है कि ये चीज कर लेना आपकी फंबल ठीक हो जाएगी। या फिर मैंने आजकल एक फॉर्मूला देखा 2O का फॉर्मूला, जो कि मैंने अब रिसेंटली मैंने कहीं वीडियो में देखा, जो कि कोई सिखा रहा था कि अगर आपको ये उ वाले साउंड आते हैं तो आप एक 2O का फॉर्मूला लगा लो। शायद माइट भी मैंने सही देखा नहीं देखा, उनका पढ़ाने का तरीका अलग है, बट मुझे ऐसा लगता है कि जब मुझे ही चीज नहीं आती, मैं ही इन फॉर्मूला को नहीं समझ सकती, तो आप कैसे समझोगे? जस्ट सपोज मैं स्कूल में थी, हमें ट्रिग्नोमेट्री सबको पढ़ाई है, फॉर्मूलाज याद है आज तक किसी को? सपोज अगर आप भी, बहुत सारे लोग स्कूल से निकले होंगे, तो कोई ट्रिग्नोमेट्री का एक फॉर्मूला बता दो, 100 में से किसी एक को, 2 को पता होगा, बाकी सारे नील बटन नुल होंगे, जैसे मैं हूँ। मैं प्राउडली बोलती हूँ कि इसमें शर्माने वाली बात नहीं है यार, इसके अंदर हम उन फॉर्मूलाज को नहीं रख सकते याद यार। हम ना तो न्यूटन है, ना इतने क्रिएटिव माइंड के लोग बंदे बैठे हैं हम अपने आप से कि हम बोले कि हम फॉर्मूलाज को, मैथ्स के फॉर्मूलाज को एवरीडे में करेंगे। आज भी सोचकर देखो, हमें कितनी सारी चीजें पढ़ाई गई, बट सिर्फ हम क्या 4 चीजें मैथ्स की यूज करते हैं, प्लस माइनस डिवाइड एंड परसेंटेज। ठीक है, गुणा भाग, ये सब चीजें सिखाई है बस हमारे को, और कुछ सिखाई मतलब और कुछ हमारी लाइफ में ऐसे काम आते हैं? अगर हम बोलेंगे तो आज अगर हम नोट पे बोल सकते हैं कि हमारे को इंटरेस्ट रेट आता है, पर इंटरेस्ट रेट भी तब आएगा जब हम सीखेंगे उस चीज को, थोड़ा डेलीगेटली हम उस चीज को थोड़ा सा डीपली जाने के लिए सीखेंगे। बट स्टार्टिंग नोट पे काम तो हमारे को वही बेसिक चीजें आ रही है। बट माय पॉइंट इज टू शेयर विद यू दिस ओनली कि अगर हमारे पास में कोई फॉर्मूला आता है
क्या वो फॉर्मूला हमें कितने दिन तक याद रहेगा? मतलब अगर सोच कर देखो, आप स्टेज पे ऊ का साउंड निकालने वाले हो या निकल गया गलती से, अब क्या एकदम से फॉर्मूला याद करोगे आप कि यार वो मैम ने क्या बताया था, वो टू ओ का फॉर्मूला मतलब यार मतलब फिलर लेना था इस टाइम पे, क्या बोलना था, क्या करना था, आप ऐसे करोगे? नहीं ना। तो व्हाई डोंट वी डू वन थिंग कि चीजों को सिंपलेस्ट करो। इसलिए मैं बोलती हूँ कि मैं बाकी सबसे वो अलग बात बताती हूँ, वो चीज बताती हूँ, चाहे भले मैं 4 टॉपिक को इवॉल्व करके, रिवॉल्व करके या घुमा फिरा के वही आपके सामने प्रेजेंट करती हूँ, बट मेरा बताने का तरीका सिर्फ सिंपल ये है कि ये बहुत इजी स्किल है, आप सीख सकते हैं, आपको आ सकती है, बट क्यों आप नहीं सीख पा रही हो? क्योंकि आपको मुश्किल चीजों की आदत हो गई है। अगर आपकी प्लेट में दाल चावल आपके आ रहे हैं ना, बट आप तो कहोगे नहीं भाई मेरे को तो शाही पनीर खाना है, क्योंकि शाही पनीर बनने में 1 घंटा लगता है, दाल चावल बनने में 15 मिनट लगते हैं, है ना? तो आप तो ये सोचोगे ये आसान वाली चीज क्यों खाएं, हम तो शाही पनीर खाएंगे। टेस्ट तो अच्छा होता है, बट कंफर्टिंग फूड क्या है? दाल चावल ना। सिंपलेस्ट वे इज दिस ओनली। मेरा थोड़ा एग्जाम्पल माइट भी गलत हो सकता है, बट मेरा बताने का सिर्फ तरीका ये है कि वो लोग अपने लेवल पे सही बता रहे होंगे शायद से, बट मेरा पॉइंट ये है कि अगर मुझे चीज नहीं समझ आ रही है तो मैं आपको कैसे शेयर करूँ? मुझे नहीं याद आता है वो 2O के फॉर्मूला या फिर कैसे करना है। तो अब मैं बताती हूँ आपको, अगर ऐसे फिलर्स वाले ऐसे साउंड आते हैं तो आपको क्या करना है। यस, उन्होंने अगर कोई भी बताता है तो दैट इज द बेसिकली टाइम फॉर फिलर। फिलर किस चीज का? सांस लेने का फिलर होता है वो, ब्रीदिंग फिलर बोलते हैं हम उसे। ठीक है, जब हम कभी अ का साउंड आए ना, जब हम कई बार बोलते बोलते एकदम से ऐसे हो जाते हैं कि ऐसे जैसे मैंने अभी बोला, ठीक है, मैं कंटिन्यू बोलूंगी ना तो कंटिन्यू बोलने में आएगा वो। अगर मुझे उसको कंट्रोल करना है तो कंट्रोल कैसे होगा? जब मैं ब्रीदिंग पे काम करना शुरू कर दूंगी, जब मुझे इतना पता होगा कि इतनी एक ब्रीदिंग के बाद में सिर्फ इतने वर्ड बोलने हैं, स्ट्रेच नहीं करना अपने आप को ज्यादा झंझोड़ना नहीं है। मैं पहले मैंने एक सिंगर का एग्जांपल दिया था, नेहा कक्कड़ का। नेहा कक्कड़ के वोकल नोट सुनना, वो जब भी गाती है ना आखिर में उसकी सांस आती है, हाँ ऐसे, मतलब उसकी सांस एकदम नोट पे जाएगी। इसका क्या होता है मतलब? वो अपने आप को स्ट्रेच कर रही है, क्योंकि वो एक सिंगर है और वो म्यूजिक से कवर कर सकती है। वी आर अ वोकलिस्ट, वी आर दी आर्टिस्ट, वी आर दी एंकर, वी आर दी पब्लिक स्पीकर्स। हमारे ऐसे कोई पीछे बैकग्राउंड साउंड नहीं होते जो हमारी ऐसे साउंड्स को कवर कर पाए। तो हमारे पास स्पेस नहीं है, हमें क्या करना है उस नोट पे? हमें सांस लेनी है, ब्रीथ करना है, इंपॉर्टेंट है। हम इसलिए बोलते हैं कि आपको किसी 2+2 का फॉर्मूला मत याद रखो, सिर्फ इतना फॉर्मूला याद रखो कि सांस लेनी है। सिंपल है। आप देखना आपके आ ऊ के साउंड रिलीज हो जाएंगे अपने सारे। आप बोलते बोलते जब आपको लगे ना कि अब आपको आगे का याद नहीं आ रहा, सांस ले लो फिर बोलो। जब आपको लगे कि अब आगे का याद नहीं आ रहा, सांस लो फिर बोलो। अगेन नहीं लगे याद नहीं आ रहा, सांस लो फिर बोलो। डीप ब्रीथ करो। आपने डीप ब्रीथ करी है कभी? डीप ब्रीथ करके देखना। आप देखना जितना आप करोगे ना, जब ब्रीदिंग करोगे, आपके ये जो माइंड है ना, क्लैरिटी बनती है इसके अंदर। ठीक है, वंस दिस क्लियर ना, आपको फिलर्स कहाँ लेने हैं कहाँ नहीं लेने आपको पता लग जाएगा। तो मैं इस पॉइंट को ज्यादा लेंदी ना खींचकर, मैं आपको सिर्फ इतना बताऊंगी बहुत सिंपलेस्ट वे में। जब आपको फील हो ना कि आप फंबल करने वाले हो या फिर आप ऐसे साउंड्स की तरफ आने वाले हो, जब आपको नर्वसनेस होने लगे, जब आप आगे का कंटेंट भूलने लगो, उस समय सांस ले लो, ब्रीथ करो, सिर्फ ब्रीदिंग करो। ठीक है, आपको किसी चीज के बारे में नॉलेज कम भी है ना, सोचने का समय हमें ब्रीदिंग देती है। जब हम सांस लेते हैं ना तो हम ब्रीथ लेते होते हैं, मतलब उस टाइम सोच रहे होते हैं। तो व्हाट यू हैव टू डू ऑन दैट टाइम, आपको ब्रीदिंग करनी है, प्लस आपको सांस लेनी है, प्लस आपको सोचना है उस नोट पे कि नेक्स्ट लेवल नेक्स्ट चीज क्या करनी है। कुछ नहीं होना, कोई हाई फाई सिम्टम्स नहीं है, कोई हाई फाई चीजें नहीं करनी है। ठीक है, कोई लंबे चौड़े फॉर्मूलाज याद नहीं करने हैं, कोई ऐसी वो नहीं करनी है, बस ब्रीदिंग प्रैक्टिस करनी है। इन साउंड्स को रिमूव करने का सिर्फ एक तरीका है, विच इज द ब्रीदिंग एक्सरसाइज। डीप ब्रीदिंग करना स्टार्ट कर दो, ट्रस्ट मी, देखना क्लैरिटी आएगी माइंड में। जब आपका माइंड क्लियर होगा, आपका कंटेंट क्लियर होगा, व्हेन यू नो अबाउट थिंग्स, व्हेन यू नो अबाउट हाउ टू डिलीवर, तो आप देखना कि आप धीरे धीरे स्मूथली प्रिसाइसली सब चीजें डिलीवर कर दोगे एंड अच्छा लगेगा आपको। और जब आपको अच्छा लगने लगे ना, समझ जाना इट्स गोइंग वेल। और देखो ये चीज ऐसा नहीं है कि आज मैंने आपको बताई आज आपको काम आ जाएगी, या आज आपने एक बार सुनने के बाद में ही आप सीख जाओगे। हो सकता है आपको 1 दिन का टाइम लगे, हो सकता है महीने का लगे, हो सकता है 10 दिन लगे, हो सकता है 6 महीने लग जाए,
क्योंकि दिस प्रॉब्लम इज अ लॉन्ग लास्टिंग प्रॉब्लम। अब अगर आपको इस चीज को खत्म करना है तो आपको फोकस करना पड़ेगा ब्रीदिंग पे। आपको फोकस करना पड़ेगा कि आपको बोलना क्या है और कब कहाँ सांस लेनी है। जल्दीबाजी में मैं हमेशा बोलती हूँ कि मत डिलीवर करो, इससे अच्छा बोलो ही मत अगर आपको जल्दी में बोलना है तो, ठीक है। तो दिस इज द थिंग ओनली दैट यू हैव टू डू। फिलर अगर आ रहा है, अब आपको लगता है कि ऐसे ऐसे ऊ वाले साउंड्स आते हैं, उन साउंड्स को रोकने का वन स्टॉप सॉल्यूशन इज द ब्रीदिंग। स्टार्ट ब्रीदिंग फ्रॉम नाउ। ब्रीदिंग एक्सरसाइज करो। एक दिन हम ऐसा करेंगे, कुछ प्लान करेंगे जिस चीज़ के लिए हमने इस चीज़ के ऊपर डिस्कस करेंगे। मैंने वैसे ये चीज़ है ना ऑलरेडी अपने कोर्स में डिस्कस करी हुई है। मैंने बताया हुआ है कि किस तरीके से आप ब्रीदिंग पे काम करके यू कैन वर्क ऑन योर वोकल्स, यू कैन वर्क ऑन योर फंबल्स, और आप अपनी वॉइस नोट्स पे कैसे काम कर सकते हो। और अगर आपको इस चीज़ के बारे में थोड़ा और डेप्थ में सीखना है, काम करना है इन चीज़ों पे, तो व्हाट यू हैव टू डू, मेरा कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। आप जाकर वहाँ पे क्लिक करोगे और जाकर चेकआउट करना उस कोर्स के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। आई एम श्योर यहाँ तो मेरे पास लिमिटेशन है, बट वहाँ पे अबंडेंस ऑफ नॉलेज है। और मैंने अपनी जोश टॉक रिसेंट जोश टॉक में बताया था कि उस कोर्स का एक्चुअल प्राइस 1 लाख रुपीस है। यस, क्योंकि बहुत से बड़े इंस्टीट्यूशन वही कोर्स इतने में करवा रहे हैं, बट मैंने उसको आपके लिए 799 के अंदर रिलीज कर दिया। बिकॉज माई पॉइंट इज दिस कि बिकॉज मुझ जैसे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सीखना चाहते हैं बट दे डोंट हैव द अपॉर्चुनिटी। तो उनकी अपॉर्चुनिटी को क्लियर करने के लिए, उनके पास रास्ता लाने के लिए, मौका लाने के लिए दिस कोर्स इज फॉर यू। तो जाकर अभी जाकर देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, इनरोल करो और स्टार्ट वर्किंग ऑन ब्रीदिंग। आप अपनी ब्रीदिंग पे काम करोगे, ट्रस्ट मी, ये हेल्प करेगा। इट्स लाइक अ मेडिटेशन, इट्स लाइक अ थेरेपी। बस ब्रीदिंग इज द थिंग ओनली। ब्रीदिंग से क्लैरिटी आएगी, ब्रीदिंग से सब चीजें हो जाएगी, बस आपको ब्रीदिंग करनी है, ठीक है। वर्क ऑन दिस, आई एम श्योर दिस विल हेल्प यू। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। टिल द टाइम हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, एज आई ऑलवेज सेड, एंड स्टार्ट लविंग योरसेल्फ बिकॉज यू आर द प्रीशियस, यू आर लवेबल एंड यू आर ब्यूटीफुल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।